ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمتقين والنار للأوسين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد اہل بیت طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین وقتلتہم وغاصب حقوقہم ومنکر فضائلہم من یومنا ھذا الی یوم الدین اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من مات علی حب آل محمد مات شہیدا صلوات بھیجتے محمد وآل محمد پر حضرت ارشاد سرور کائنات ہو رہا ہے کہ جو بھی محبت اہل بیت پہ مر جائے وہ شہید مرتا ہے. یہ حدیث مرنے والے کی عظمت کو بیان کر رہی ہے. موالیان حیدر کرار, یہ وہ حدیث ہے کہ جو مرحومین کے گھر والوں کے لیے مرہم ہے اور مرنے والے کے لیے یہ خوشخبری ہے. مرنے والے کے لیے اس لیے ہے کہ مرنے والا شہید مرا, اور گھر والوں کے لیے اس لیے تسکین ہے کہ یہ قول رسول ہے, وہ رسول ہے کہ جو صادق اور امین ہے. شہادت وہ عظیم نیکی ہے جس کے لیے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ ہر نیکی کے اوپر ایک نیکی رکھی گئی ہے, لیکن شہادت وہ عظیم نیکی ہے کہ جس کے اوپر کوئی نیکی نہیں رکھی گئی ہے. یہ اتنی بڑی ہے, یہی وجہ ہے کہ جس نے زندگی بھر کچھ نہ مانگا اس نے شہادت کی تمنا کی ہے. یعنی تاریخ عالم و آدم کا پہلا انسان ہے علی ابن ابی طالب کہ جنہوں نے نہ اپنے لیے دنیا مانگی اور نہ اپنے لیے آخرت مانگی. میں نے کوئی بات کہی ہے, علی نے نہ اپنے لیے دنیا مانگی اور نہ علی نے اپنے لیے آخرت مانگی. علی نے دنیا اس لیے نہ مانگی کہ علی کے معیار پہ دنیا بہت پست تھی, اور آخرت اس لیے نہ مانگی کہ آخرت علی کی قوت خرید کے اندر تھی. صلوات پڑھنے میں جڑے محمد والے محمد پر, قوت خرید کے اندر تھی. لیکن جس نے نہ زندگی کے اندر دنیا مانگی اور نہ آخرت مانگی اس نے شہادت کی تمنا کی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب علی خیبر سے واپس آئے, خندق سے واپس آئے, سب جگہ سے واپس آئے لوٹ کر فتح یاب ہو کر, تو کسی ایک جنگ میں علی نے نہ کہا کہ میں کامیاب ہو گیا, مگر جیسے ہی شہادت ملی تو فوراً ایک جملہ کا فستو برب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا. تو یہ شہادت اتنی عظیم نیکی ہے کہ جس کی تمنا علی جیسے امام نے کی ہے. تو جو بھی محبت اہل بیت میں مر جائے وہ شہید مرتا ہے. موت اندھیروں میں کھو جانے کا نام ہے, شہادت قیامت تک سورج بن کے چمکتے رہنے کا نام ہے. صلوات پڑھتے ہیں جو کہ محمد والے محمد پر, قیامت تک سورج بن کے چمکتے رہنے کا نام ہے. اور یہ اور ہم آپ جو زندگی جی رہے ہیں اس زندگی کے لیے ایک شاعر نے ایک مصرع کہا ہے کہ زندگی نام ہے مرمر کے جیے جانے کا, یہ ایک موت کی تلوار ہے جو کچے دھاگے میں لٹک رہی ہے سر کے اوپر, کب ٹوٹ اور گڑ گردن قلم ہو جائے. یہ زندگی زندگی نہیں ہے, مرنے کے بعد والی جو زندگی ہے
हैं। देखिए मौत चीज ही ऐसी होती है, मैं आपको क्या बताऊं, शहीद यानी जिंदा, बात आ रही है समझ में? किसी के मरने की खबर आए कि फलां साहब एक्सीडेंट से वहां मर गए हैं, तो खबर आते ही क्या हाल होता है उसके घर वालों का? मातम नालो शिवन दादो फरियाद, गमगीन हो जाता है माहौल मौत की खबर सुनते ही। इतने में मातम हो ही रहा था, घर के अंदर रोना पीटना मच रहा था कि किसी मोतबर आदमी ने आके ये खबर दी कि किसी ने रो रहे हो, ताकि वो मारे गए, कि ये गलत खबर मिली है आपको, वो तो जिंदा है। मैं क्या कह रहा हूँ भाई, ईमानदारी से बताइए, अगर कोई मुस्तनद या मोतबर आदमी आके ये कहे कि वो मरा नहीं है वो जिंदा है, तो गम खुशी में बदल जाएगा या नहीं बदल जाएगा? तो अजीज आने गिरामी, रसूल से बड़ा मोतबर दुनिया में कोई इंसान नहीं है। ये जाते जाते रसूल ने इत्तला दी है कि तुम मरोगे तो तुम शहादत पाओगे, तो शहीद तो जिंदा होता है ना। सलवात पढ़ते हैं मिलकर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, शहीद जिंदा होता है। अब देखिए ये हदीस मैंने पहले ही दिन कहा था कि जहाने मानी समेटे हुए है अपने अंदर, मौत, मोहब्बत, शहादत। किसी आप मजमून निगार से ये आप कहिए कि साहब आप छोटे से छोटा कोई मजमून लिखें और वो तीन लफ्ज़ से ज़्यादा ना हो पर मफहूम पूरा हो जाए, मजमून पूरा हो जाए, तो बड़े से बड़ा दुनिया का मजमून निगार कलम रख के खड़ा हो जाएगा, ताकि पागल समझ रखा है क्या? तीन लफ्ज़ के अंदर किस तरीके से समेट सकते हैं हम? ये बलागत रिसालत का कमाल था कि जिन्होंने एक ही हदीस में मौत को भी समेट दिया, मोहब्बत को भी समेट दिया, शहादत को भी समेट दिया। देख रहे हैं आप, ये बलागत रिसालत का कमाल है कि जो भी मोहब्बत अहले बैत पे मर जाए, मौत क्या है, मोहब्बत क्या है, शहादत क्या है, क्या रब्त है मौत का मोहब्बत से, क्या रब्त है मोहब्बत का शहादत से, बोल रहे हैं आप? तो मामला ये है, देखिए हदीस सुन लीजिए आप दोबारा से। मन माता अला हुब्बे आले मोहम्मदिन माता शहीदा, हदीस के पहले हिस्से में मौत है, बीच में मोहब्बत है, उसके आगे शहादत है। जहन में खाका बना लीजिए, कलम वो आपके पास तो कागज पे लिख लीजिए ताकि सामने रख के मजलिस जल्दी समझ में आ जाए। उठाइए कागज और कलम, लिखिए मौत, मौत के आगे लिखिए मोहब्बत, मोहब्बत के आगे लिखिए शहादत। इसका मतलब यह है कि मौत बदलने वाली चीज़ है, मौत बदलने वाली चीज़ है, बीच में मोहब्बत को रखा गया है इसीलिए कि इधर से मौत बन के आएगी, मोहब्बत से मिल के जाएगी, तो उधर शहादत बन के निकल जाएगी। सलवात पढ़ते हैं मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, इधर से मौत आती है और उधर से शहादत बन के निकल जाती है। और याद रखिएगा, हर के एक मौत शहादत भी नहीं है, ये उन्हीं के हिस्से में है कि जो मोहब्बत अहले बैत में डूबे हुए हैं, सरशार हैं इश्क अहले बैत में, चूंकि हदीस सरकार है। तो मोहब्बत है क्या? मोहब्बत, मौत, शहादत, जिंदगी के फितरी इख्तिताम का नाम है मौत। बात पल्ले पड़ी? जिंदगी के फितरी इख्तिताम का नाम है मौत। यानी मरीज हुए, बिस्तर पर लेटे हुए थे, मौत आ गई, एक्सीडेंट हो गया, मर गए, मर गए वफाजात जिसे बोलते हैं, यह है कि नहीं? ये है फितरी इख्तिताम जिंदगी का। इमाम हुसैन फरमाते हैं कि अगर जिंदगी के इख्तिताम यानी एंड का नाम मौत ही है, तो फिर शहादत से अच्छी कोई मौत नहीं है, हैं? शहादत से अच्छी कोई मौत नहीं है। तो अब जरा से इसको देखिए, फितरी इख्तिताम का नाम मौत है,
बीमार हुए मर गए, बहुत दिन बीमार हुए, इलाज कराया, डॉक्टर ने जवाब दे दिया, ये इख्तिताम है फितरी मौत। अब रह गया मामला मोहब्बत का जो बीच में है। मोहब्बत क्या है? मोहब्बत एक करंट की तरह है, जैसे करंट बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों को चलाता है, इसी तरीके से मोहब्बत पूरी कायनात के निज़ाम को चला रही है। मोहब्बत पूरी कायनात के निज़ाम को चला रही है। हर हरकत के पीछे मोहब्बत का कार फरमा है। अगर मोहब्बत ख़त्म हो जाए तो दुनिया का वजूद ख़त्म हो जाए। मैं क्या कह रहा हूँ भाई, यानी कहीं ना कहीं किसी न किसी के पीछे एक ना एक मोहब्बत कार फरमा है, काम कर रही है। कहीं औलाद की मोहब्बत है, कहीं वतन की मोहब्बत है, क्या कह रहा हूँ भाई, कभी अल्लाह की मोहब्बत है, कहीं रसूलुल्लाह की मोहब्बत है, कहीं अहले बैत की मोहब्बत है, यानी हर मोहब्बत गर्दिश कर रही है। मैं मोहब्बतें दिखाऊं आपको। एक बूढ़ा आदमी दोपहर में रिक्शा चला रहा है, पसीने में डूबा हुआ है। आप उससे पूछिए कि चचा, ये आपकी उम्र रिक्शा चलाने की नहीं है, आप घर पे बैठ के आराम कीजिए। तो वो फौरन पलट के कहेगा कि अगर मैं रिक्शा ना चलाऊं तो मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे। ये है औलाद की मोहब्बत, ये है औलाद की मोहब्बत। एक सिपाही बॉर्डर पर खड़ा है, दुनिया आराम से सो रही है, वो रात रात भर जग के जो है हाथों में असलहे लेके हिफाजत कर रहा है। उससे कहो कि तू बयाबान की खाके क्यों छान रहा है, पूरा हिंदुस्तान पाकिस्तान आराम से सो रहा है। कहा कि कैसी बातें कर रहे हो, हम जाते हैं तो तुम सोते हो ना। अरे क्या कह रहा हूँ भाई, हम जाते हैं तो तुम सोते हो ना, इसलिए अगर हम जागेंगे नहीं और पहरा नहीं देंगे तो दुश्मन हमारे मुल्क में दाखिल हो जाएगा। ये वतन की मोहब्बत है। मैं कैसे आपके दिलों में उतारूं, कहीं औलाद की मोहब्बत, कहीं वतन की मोहब्बत, कहीं जात की मोहब्बत, कहीं रसूल की मोहब्बत, कहीं आले रसूल की मोहब्बत, कहीं ना कोई कोई ना कोई मोहब्बत कार फरमा है। बगैर मोहब्बत के निज़ाम नहीं चल रहा है। आप कहीं ना कोई कोई मोहब्बत जरूर है, मगर मैं मोहब्बत की झलकियां दिखाऊं। मोहब्बत ये भी है, दो तरह की मोहब्बत होती है, एक उधर वाली और एक इधर वाली। उधर वाली मोहब्बत जो है वो खालिस मोहब्बत है, इधर वाली जो मोहब्बत है वो मिलावट वाली मोहब्बत है। उधर वाली मोहब्बत जो है वो अल्लाह की मोहब्बत है, वो रसूलुल्लाह की मोहब्बत है, वो अहले बैत की मोहब्बत है। इधर वाली जो मोहब्बत है ये मोहब्बत खुदगर्ज है, ये मिलावट वाली मोहब्बत है। तवज्जो दे रहे हैं आप? तो उस वाली मोहब्बत की कीमत ज्यादा है, इस वाली मोहब्बत की कीमत कम है, इसलिए कि वहां मिलावट नहीं है, यहां मिलावट है। जो प्योर होता है उसकी कीमत ज्यादा होती है, यही है कि नहीं? जो बिल्कुल प्योर मामला होता है उसकी कीमत ज्यादा होती है, और जो मिलावट वाली होती है उसकी कीमत कम होती है। और याद रखिएगा, मिलावट भी हर एक हर चीज को कबूल नहीं करता है। जब तक मिजाज ना मिले मिलावट कबूल नहीं होती है। सोने में आप लोहे की मिलावट नहीं कर सकते, वरना करके देख लीजिए आप, सोने में लोहे की मिलावट नहीं होती, जब होगी पीतल की मिलावट होगी। क्या कह रहा हूँ भाई, जिसका उसका मेल उसको कबूल करता है। दूध में आप कोई और धात इस्तेमाल नहीं कर सकते, कुछ और मिलावट नहीं कर सकते, दूध में हमेशा पानी की मिलावट होती है। बोल रहे हैं आप? अब ये लोग अलग है कि कसम खा लेते हैं अपनी जान बचाने के लिए, मगर अल्लाह तो नियतों से वाकिफ है ना। ठीक है, दूध में पानी मिलाना जुर्म है, तो लोग कहते हैं कि कसम खुदा की हमने दूध में पानी नहीं मिलाया है, पानी में दूध मिलाया है। अरे सलवात तो पढ़ो भैया, तो दूध में हमेशा पानी की मिलावट, सोने में हमेशा पीतल की मिलावट। तो इसमें मिलावट है ना, तो इसकी कीमत कम है। दुनिया की नजासतें इस मोहब्बत में तो मिल सकती हैं,
मोहब्बत में भी मिलावट होती है, जैसे दूध में पानी की मिलावट, सोने में पीतल की मिलावट, मोहब्बत में भी मिलावट होती है। मोहब्बत में या गरज की मिलावट होती है या हवस की मिलावट होती है। अरे मैंने कोई बात कही है भाई, गरज की मिलावट होती है मोहब्बत के अंदर, तो चूंकि नजासतों की मिलावट इस मोहब्बत में है तो इस मोहब्बत की कीमत बहुत कम है। उसके अंदर मिलावट नहीं है, जो अहले बैत वाली मोहब्बत है तो उसकी कीमत ज्यादा होगी, कीमत ज्यादा होगी। मैं दो मोहब्बतों के रूप दिखाऊं आपको, एक सिक्का दिखाता हूं, एक खालिस मोहब्बत और एक मिलावट वाली मोहब्बत। उस मोहब्बत के अंदर जो सिक्का ढला तो उस मोहब्बत के सिक्के का नाम है काबा, और जो दुनियावी मिलावट में सिक्का ढला उस सिक्के का नाम है ताजमहल। काबा भी मोहब्बत की निशानी है। क्या कह रहा हूं भाई, ताजमहल भी मोहब्बत की निशानी है, मगर ताजमहल की कीमत कम है, काबे की कीमत ज्यादा है। चूंकि ताजमहल जो बना है आगरे के अंदर, वो भी तो दुनियावी मोहब्बत की बुनियाद पे मिला है, उसमें भी तो गरज की मिलावट है, उसमें भी तो हवस की मिलावट है। तो काबा भी मोहब्बत की निशानी है, ताजमहल भी मोहब्बत की निशानी है, मगर फर्क क्या है, ये मिलावट का है, वो मिलावट का नहीं है। फर्क ये है कि काबा भी लोगों को खींचता है अपनी तरफ, ताजमहल भी लोगों को खींचता है अपनी तरफ, मगर फर्क यह है कि ताजमहल खींचता जरूर है मगर ताजीम नहीं कराता, काबा खींचता भी है सजदा भी कराता है। सलावत पढ़ते हैं मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। फर्क है मोहब्बत के अंदर। भाई पानी दे देना भाई, भाई साहब आप रहने दीजिए थोड़ा, आप आज पानी एक सलवात और पढ़े मिल गया। तो इस सिलसिला बयान में यहीं रोक रहा हूं और एक लफ्ज ले रहा हूं, उसकी तशरीह करूं, बात तमाम, यहां से आगे कल सिलसिला बढ़ेगा। तो मोहब्बत दो तरह की होती है, इसे याद रखिएगा, एक खालिस मोहब्बत, एक मिलावट वाली मोहब्बत। आखिर में सदी से एक लफ्ज है शहादत। इस शहादत क्या है भाई, इसको जरा सा देखें। एक होती है हलाकत, एक होती है शहादत, एक होती है मौत, तबाई मौत, हलाकत, शहादत। तबाई मौत वही है जो बिस्तर पे मर जाए, हलाकत वो है जिसे खुदकुशी कहा जाता है, शहादत क्या है वादन है आप, शहादत जैसी तो कोई मौत ही नहीं है। अगर मर गए बिस्तर पर लेटे लेटे, ना कोई तारीफ करेगा कि बहुत अच्छा किया मर गए, ना कोई ये कहेगा कि क्यों मर गए। हाँ दिल दुखेगा मोमिन के एतबार से कि बेचारा हमारे दरमियान से चला गया, तो तबाई मौत की ना तारीफ होती है और ना मजम्मत होती है। हलाकत की मजम्मत होती है, तारीफ नहीं होती, बुरा किया, गलत किया, इस्लाम के खिलाफ काम किया है, हमेशा हमेशा तड़पेगा, जहन्नम में जाएगा। कोई कहेगा कि बहुत अच्छा किया कि गंगा और जमुना के आंचल में जड़ छलांग लगा दी, कूद गया, जहर खा लिया, पॉइजन खा के मर गया, फांसी पर लटक गया, आग लगा के मर गया। कोई तारीफ करेगा बहुत अच्छा किया आग लगा ली, सब मजम्मत करते हैं, गलत किया, सही नहीं किया। शहादत की सब तारीफ करते हैं, बहुत अच्छा किया। अरे मैं क्या कह रहा हूं भाई, क्यों तारीफ करते हैं भाई, इसका सबब भी तो पता होना चाहिए। जिंदगी कोई मामूली चीज का नाम नहीं है, मामूली चीज नहीं है जिंदगी, एक बार मिलने के बाद दोबारा नहीं मिलती, इतनी अनमोल चीज है जिंदगी। मगर शहादत मकसद क्या है, एक तरफ जान है, एक तरफ मकसद है, एक तरफ शहादत है। क्या कह रहा हूं भाई,
है ना, एक तरफ जान है, एक तरफ मकसद है, एक तरफ शहादत है। अगर जिरंग आदमी होता है, चालाक आदमी होता है, तो वो एक ही नजर में ताल लेता है, वक्ती तौर पे मैं जिंदगी बचा तो लूंगा मगर मकसद पामाल हो जाएगा, लोग पूरी जिंदगी मुझे ताने देंगे, लिहाजा मकसद को बचाओ, अपनी जान दे दो। जब मकसद जिंदगी से बुलंद नजर आने लगे तो उसी पे जान देने को शहादत कहा जाता है, उसी पे जान देने को शहादत कहा जाता है। इमाम मजलूम करबला नहीं जानते थे क्या? इमाम को अपनी जिंदगी प्यारी नहीं थी, किसे अपनी जिंदगी प्यारी नहीं होती है, मगर मकसद बुलंद था, इस्लाम की बका जरूरी थी, तो शहादत है क्या? देखिए मैं इसका थोड़ा सा पोस्टमार्टम करूंगा लफ्जों का, अब बर्दाश्त कर लीजिएगा, क्या करूं मैं, जिन्हें कह अपनी मिजाज से मजबूर हूं मैं। शहादत, शाहिद मशहूद मशहद इसी से बना है, शाहिद यानी गवाह, मशहूद यानी जिसकी गवाही दी जाए, मशहद जिस जगह पे गवाही दी जाए। ईरान गए हो आप आठवां के रोजे पर, शाहिद मशहूद मशहद सब इसी से बना है। शीन है दाल, ये इसका रूट वर्ड है, इसे मादा बोलते हैं, इसी से बना है शाहिद, इसी से बना है मशहूद, इसी से बना है मशहद, इसी से बना है तशहूद। नमाज पढ़ते हैं ना तशहूद, तो शाहिद यानी गवाह, मशहूद यानी जिसकी गवाही दी जाए, मशहद यानी जिस जगह गवाही दी जाए। शहीद क्या है? शहीद किसे कहते हैं? शहीद है सिफते मुशब्बहा। परेशान ना होना बिल्कुल भी, ये मैंने जिम्मेदारी ली है तो मैं समझा के उतरूंगा मिंबर से, बस सुनते रहिए आप। शाहिद है इसमें फायल, मशहूद है इसमें मफ़ऊल, शहीद है सिफते मुशब्बहा। ये लफ्ज शहीद कभी कभी शाहिद के माना में इस्तेमाल होता है, क्या कह रहा हूं भाई, और यही कभी कभी मशहूद के माना में भी, यानी गवाह और गवाही देने वालों दोनों ही के माना में लफ्ज शहीद इस्तेमाल होता है। अब इसको समझने की कोशिश कीजिएगा, ये है क्या? शहादत है क्या? शहादत जिंदगी की वो बुलंद तरीन सतह का नाम है कि जहां तक गुब्बारे फना ना पहुंचने पाए, फना का गुब्बार वहां तक पहुंचता नहीं है, बहुत बुलंद सतह है शहादत की। मगर मतलब क्या है? शाहिद यानी गवाह, शहीद यानी गवाह, जब दोनों का मतलब एक ही है, शाहिद माने भी गवाह और शहीद मतलब गवाह। देखिए वो और जबानें होंगी जहां लफ्जी बहसें बेकार होती हैं, अरबी के अंदर लफ्जी बहसें जो है बेकार नहीं होती हैं, वहां बहसों का कुछ मकसद होता है। जो बहस होती है हौजात इल्मिया के अंदर मदरसों के अंदर, एक एक लफ्ज के ऊपर छः छः महीने बहस होती है। अजीज़ाने गिरामी में आपसे क्या कहूँ, मैं मौलवियत पढ़ाने नहीं बैठा हूँ मैं आपको, छः छः महीने एक एक लफ्ज के ऊपर बहस होती है, आसान नहीं है मौलवी बन जाना। और माशरे के बीच के अंदर जिंदगी, इतना बड़ा कलेजा चाहिए मौलवी को जिंदगी गुजारने के लिए पब्लिक के बीच में, पत्थर का कलेजा और साल की पसलियां होनी चाहिए मौलवी की, क्योंकि हर एक से टकराव होता है, हर आदमी एतराज करता है। अगर सुबह सुबह में लेट हो गए, दो मिनट लेट हो गए, एक मिनट जल्दी आ गए, सो के क्यों नहीं उठे थे, पहले से क्यों नहीं सोए थे। हमारे उस्ताद मोहतरम आ रहे हैं आपके यहाँ, जो आपके मखसूसी होती है ना, शमशाद अहमद साहब पे बिला, चार दिन मरीज पढ़ के सुनिएगा, वो मेरे उस्ताद हैं। वो एक जुमला जब हमें पढ़ाते थे तो वो कहते थे कि हर औरत का एक शौहर होता है, मौलवी की पूरी कौम शौहर होती है, पूरी कौम शौहर होती है मौलवी के साथ, बैठने पे ऐतराज, उठने पे ऐतराज, सोने पे ऐतराज, चलने पे ऐतराज, है ना। दो मिनट नमाज क्यों पहले पढ़ाती, दो मिनट बाद में क्यों पढ़ाती, कयामत होगी क्या है, गुलाम बना के रखा है या मौलवी बुलाया है, आवाम को इमाम चाहिए या गुलाम चाहिए भाई,
अरे मौलवी अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी जानता है भाई, उसे क्या करना है क्या नहीं करना है वो सब जानता है। अगर आप उसको गाइड करेंगे तो फिर तो इमाम आप हुए, तो मुसल्ले में आप खड़े होइए ना भाई, क्या मुसीबत है आखिर। हर जगह का मिजाज है ये, हर जगह का मिजाज। इसी वजह से पेश नमाजी से बड़ा मुकद्दस काम नहीं है मौलवियत लाइन के अंदर कोई, ये समझ लीजिए आप, बहुत मुकद्दस काम है। मगर क्या करें अज़ीज़ाने गिरामी, हमसे ताने बर्दाश्त न हुए, हम तो कब की पेश नमाजी छोड़ चुके, हम नहीं पढ़ाते नमाज, अपने घर रहते हैं, मली से पढ़ते हैं, अपने घर जाओ, सफ़र करो, आराम से ज़िंदगी गुजारो। क्यों टीवी हो जाएगी भाई, इधर से ताने उधर से ताने, इधर से तिशने इधर से नेजे इधर से नश्तर, भैया टीवी हो जाएगी, तनख्वाह भी इतनी नहीं मिलती है कि इलाज करा लें हम अपना, छः महीने से ज़्यादा का कोर्स होता है इसका भाई। अल्लाह अकबर, भाई साहब ज़रा इसको पहचानिए कि ये चीज़ है क्या। मैं वही चीज़ बताने जा रहा हूँ कि जो हौदात इल्मिया के अंदर पढ़ाई जाती है, ये आप खुशकिस्मत है जो हम यह बहसें छेड़ लें और आप समझ जाते हैं, हमसे पूछे कई कई साल ये बहसें समझ में नहीं आती हैं, हौदा ना। तो शाहिद यानी गवाह, मशहूद जिसकी गवाही दी जाए, शहीद क्या है गवाह, शाहिद भी गवाह, मतलब एक ही है, किसी का नाम शाहिद तो होगा, यहां पर बहुत सारे होंगे, शहीद और शाहिद मतलब एक है दोनों का, तवज्जो देते रहिएगा। शाहिद यानी गवाह, शहीद यानी ये भी गवाह, तो फर्क क्या है शाहिद के गवाह होने में और शहीद के गवाह होने में। देखिए शहीद वो गवाह है कि जो अपनी जिंदगी कुर्बान कर कर वजूद खुदा का गवाह बनता है, खुदा के वजूद का गवाह बनता है शहीद, जो कह रहा है खुदा में शहीद होता है ना, अभी सब समझ जाएंगे आप। शाहिद भी गवाह, शहीद भी गवाह, दोनों गवाह है। तो यार ये कौन सा गवाह है साहब, किसी का केस चल रहा है अदालत में, आप गवाह बन गए उनके, अब जब आपने गवाही दे दी तो जब कोर्ट से निकल के आए तो आपके मुखालिफिन का आपके गवाह पे प्रेशर पड़ गया, कहा कि कहां गवाही देने चले जा रहे हो भाई, यहाँ रिश्तेदारी का मसला है, तुम्हें गवाही की पड़ रही है, मैं क्या कह रहा हूं, ये शाहिद है, ये शाहिद ये भी गवाही दे रहा है भाई साहब, वो लोअर कोर्ट में ये हुआ और हाई कोर्ट में पहुंचते पहुंचते गवाह टूट गया, अब गवाही नहीं देता। तो शाहिद में और शहीद के गवाह में यही फर्क है, शाहिद ऐसा गवाह कि आज हो और कल ना हो, यानी आज गवाही दे रहा है मगर इसकी गारंटी नहीं है कि ये आगे पहुंचते पहुंचते गवाह रहेगा या नहीं रहेगा। ये शाहिद इसी माना में गवाह है, शहीद किस माना में गवाह है, शहीद ऐसा गवाह होता है कि जिसकी जान चली जाती है और वो कयामत तक वजूद खुदा पे गवाह बन जाता है। सलवात पढ़ते हैं मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, ये ऐसा गवाह होता है। शाहिद तो गवाह है ही, मगर जो शहीद की गवाही का वजन है, चूंकि उसने अपने वजूद को खत्म कर दिया है ना, राहे खुदा के अंदर उसने अपने जान को दे दिया। अल्लाह अकबर, लोग बड़ी आसानी से कह देते हैं कि इमाम हुसैन को जब पता था कि शहीद होंगे तो इमाम ने तकिया क्यों ना इख्तियार कर लिया, जितनी जबानें इतनी बातें, आप इमामत को मशवरा दोगे, इमाम नहीं जानते थे कि तौरिया क्या है तकिया क्या है, इसका तो मतलब यही हुआ ना कहने का कि साहब इमाम को माजाला तकिया इख्तियार कर लेना चाहिए था, तो आप बताएंगे इमाम को तकिया क्या चीज है, क्या हो गया है, क्या हो गया है, जिसकी जो हद है वो वहीं तक अच्छा लगता है भाई। और आप इमाम जानते थे कि आप तकिया क्या चीज है, नहीं जानते थे, बिल्कुल जानते थे, मगर क्यों तकिया इख्तियार नहीं किया इमाम ने,
तकिया करके हुसैन जान बचा सकते थे बिल्कुल, मगर ये जो आज अजानें हो रही हैं, नमाजें हो रही हैं, ये जो मजलिसें हो रही हैं, ये मातम जो हो रहा है, ये जो दीन का दौर दौरा है, ये कुछ भी ना होता, यजीदियत ही यजीदियत होती। चौथे इमाम से किसी ने सवाल किया कि मौला जब करबला से वापस आए, कहा कि मौला ये बताइए कि यजीद जीता या हुसैन जीते। ये इमाम से सवाल हुआ था मदीने के अंदर। इमाम ने कहा कि भाई अगर मस्जिदों के अंदर अजानें हो रही हैं, कुरान की तिलावत हो रही है, नमाजी नमाज पढ़ रहे हैं, रोज़ा रखा जा रहा है, दीन बाकी है, तो समझ ले हुसैन जीत गए। वरना अगर हुसैन न जीतते तो सब कुछ भी ना होता, सब खत्म हो गया। अल्लाह अकबर। बस सजीराने गिरामी, यहाँ से मसाइब के चंद जुमले सुन लीजिए और इबादत तमाम किए देता हूँ। रिवायतें बताती हैं इमाम अक्सर एक जुमला कहा करते थे अक्सर, कि जैसे सहाबी मुझे मिले, न मेरे नाना को मिले, न मेरे बाबा को मिले, न मेरे भाई हसन मुस्तफा को मिले। क्या है इसका लॉजिक, क्या फलसफा है? थोड़ा सा एक दो जुमले सुन लीजिए आप कि क्यों कहा इमाम ने ये जुमला कि नाना जैसे सहाबी मुझे मिले वैसे आपको ना मिले। फ़र्क ये था कि रसूल मैदान में सहाबियों को बुलाते रहे, किसी ने पलट के भी न देखा। हुसैन ने चला के खेमा बुझा के कहा कि चले जाओ, मगर कोई गया नहीं, कोई नहीं गया। बड़ा फ़र्क है सहाबे रसूल में और सहाबे मजलूम में करबला में। ना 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 बाबा को मिले, उसका एक लॉजिक और, सहाबी रसूल हों या सहाबी अली हों या सहाबी इमाम हसन हों, सहाबी हुसैन में बड़ा फ़र्क इसलिए ये भी है कि रसूल के हर सहाबी के पास दो ऑप्शन थे जब जिहाद में उतरते थे मैदान में। तसव्वुर इस्लाम का दिया था ना पैगंबर ने कि कत्ल हो जाओगे तो शहीद कहलाओगे और मार के आओगे तो गाजी कहलाओगे। ये दो ऑप्शन थे सहाबी रसूल के सामने कि अगर मार के आए तो गाजी हो, मर गए तो शहीद हो। मगर एक रास्ता खुला हुआ भी तो है कि मार के आओगे वापस, मगर हुसैन की तरफ सिर्फ एक ही ऑप्शन था, बचने का तो सवाल ही नहीं है, बस शहीद होना ही होना। अल्लाह अकबर। ऐसे के अंदर क्या जज्बा है शहादत हो, जिन्हें पता हो कि हम सुबह को मारे जाएंगे, एक दूसरे पर सबकत हो रही है कि हम पहले मारे जाएं, हम पहले मारे जाएं। सहाबी हुसैन शब आशूर को हुसैन ने सबको जन्नत में उनके मकान दिखाए, कहके देखो ये तुम्हारा मकाम है हबीब, ये तुम्हारा मकाम है जान, ये तुम्हारा मकाम है। सबको जन्नत के मकाम दिखा दी। यही तो वजह थी कि जल्दी जल्दी चाहते थे कि हम में सबसे पहले शहीद हो जाएं। बस सुनिए सहाबा हुसैन के हवाले से मुझे एक रवायत पढ़नी है। रवायत के जुमले ये हैं कि 9 मुहर्रम को जो यजीद की तरफ से, वो शिव लश्कर की तरफ से, सरेसात की तरफ से हमला हुआ है, हमले की उधर तैयारी हो रही थी और इस तरफ ज़्यादा घोड़े नहीं थे। अंसारे हुसैनी ने देखा कि हमले की तैयारी हो रही है, कहा कि जनाब हबीब ने मजाहिल जनाब मुस्लिम इब्न औसा जाता, कहा कि मुस्लिम अगर हमारी ज़िंदगी में सैयदा के लाल के खेमे तक तीर पहुंच गया तो हम कयामत के दिन फातिमा को जवाब न दे सकेंगे, हम शहजादी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेंगे। कहा कि फिर हबीब करें तो क्या करें? कहा कि साथियों को इकट्ठा करो। अंसारे हुसैन इकट्ठा हुए, कहा कि हुसैन के खेमों के आगे सफबंदी कर दो, एक दीवार लगाओ, खड़े हो जाओ। लश्कर थोड़ा जितना भी थे लोग जमा हुए, कुछ पैदल थे कुछ घोड़े पर थे, कहा कि सबसे पहले घोड़ों को इकट्ठा किया, कहा कि एक के एक बराबर में घोड़ों को लगा दो। जब घोड़ों की सब लग गई, सवार ऊपर थे घोड़े, तो हबीब ने मदाइन ने कहा कि अभी घोड़ों की टांगों के नीचे जगह बाकी है, क्योंकि कद बुलंद होता है ना घोड़ों का। तो हबीब ने मजाहिर कहते हैं कि कुछ लोग घोड़ों के आगे बैठ जाएं जैसे हालत नमाज में बैठते हैं, ताकि अंदर जाने का रास्ता रुक जाए। पीछे सवारों को खड़ा कर दिया गया। जब ये सब बंदी हो गई, अब जो तीरों की बारिश होना शुरू हुई है,
तो रवायत के जुमले ये हैं कि जब तीरों की बार इतनी तीर आए कि पानी की बौछार की तरह तीर बरस रहे थे हुसैन के खेमों की तरह और बच्चे हुसैन के खेमों में लरस रहे थे, इसलिए कि अशिया के घोड़ों की तामों की आवाज़ों से बच्चों के कलेजे बैठे जाते थे। अब जो तीरों की बारिश शुरू की, इमाम ने कहा हबीब हबीब देखो सब मारे गए या कोई बाकी भी है। अरे इस दर्द को आप महसूस तो कीजिए इमाम के जुमले पे, हबीब सब मारे गए या कोई बचा भी है। कहने का मतलब ये था कि हबीब अरे आज तो नौ मुहर्रम ही है, असले शहादत तो कल से शुरू होनी है, सब मारे गए तो क्या होगा। एक मतलबा हबीब ने देखना शुरू किया तो उसमें से कुछ जानिसार हुसैन जन्नत को जा चुके थे, मुस्लिम इब्ने औसजा में थोड़ा सा दम बाकी था। जनाब मुस्लिम इब्ने औसजा नौ मुहर्रम को इसी हमले में शहीद हुए हैं। मुस्लिम इब्ने औसजा ने देखा कि थोड़ा सा दम बाकी है, कहा कि मौला मुस्लिम में दम बाकी है। एक मरतबा इमाम आए और मुस्लिम का सर अपने जानू पे रखा, मुस्लिम इब्ने औसजा का सर अपने जानू पे रखा और एक मरतबा कहा कि मुस्लिम कहा कि जा रहे हो छोड़कर। अल्लाह अकबर, देखिए ऐसे मौके पे एक एक जान बड़ी कीमती थी, एक एक जान बड़ी कीमती थी। एक मरतबा हबीब इब्ने मज़ाहिर ने देखा कि मुस्लिम इब्ने औसजा का मन का ढल रहा है, मौत के पसीने आ रहे हैं, रंग पीला पड़ गया है। एक मरतबा मुस्लिम ने हबीब ने कहा कि मुस्लिम रसूल सलाम की हदीस याद है कि जो बगैर वसीयत के दुनिया से चला जाए वो कुफर की मौत मरता है। कहा कि हाँ हाँ मुझे हदीस रसूल याद है। कहा कि मुस्लिम तुम्हारी बीवी और तुम्हारा छोटा बेटा खेमे के अंदर है, कोई बीवी के लिए वसीयत करते हो, कोई बच्चे के लिए वसीयत करते हो। एक मरतबा मुस्लिम ने कहा हबीब हबीब मुझे अपने बच्चे और बीवी के लिए वसीयत नहीं करनी है। एक मरतबा मुड़के हुसैन की तरफ देखा, उंगली का इशारा करके कहा कि हबीब मेरे मौला का ख्याल रखना, मेरा मौला तन्हा रह गया, हाय लश्कर आदम है मेरा मौला है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह। मातम हुसैन।